अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहरिया स्काई जो कि बहरिया ऑर्चर्ड फेज़ 4 में लोकेट करता है, वहाँ पर आपके लिए एक शानदार नई डील लॉन्च की गई है। इसका जो 4th फ्लोर है व्यूअर्स, वहाँ पर किड्स मानिया के नाम से आपको कमर्शियल शॉप्स दी जा रही हैं। इसमें बेसिकली किड्स के रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं, प्ले एरिया होता है या कोई क्लोथिंग होती है बच्चों की, उसके रिलेटेड शॉप्स होंगी। इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है ये। यहाँ पर जो रेट्स इन्होंने निकाला है नाज़रीन, 20,000 रुपये पर स्क्वायर फीट में आप लोग यहाँ पर अपनी शॉप खरीद सकते हैं। 30% से यहाँ पर डाउन पेमेंट है और 4 साल का इंस्टॉलमेंट का प्लान है। इसके बारे में मज़ीद किसी भी किस्म की मालूमात के लिए या बुकिंग के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए मेरे नंबर पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।